ये है इस प्लेनेट पर मौजूद सबसे फास्टेस्ट फ्लाइंग बर्ड, जो कि 390 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता है और इसे पेरिग्रिन फाल्कन कहा जाता है। ये फाल्कन शिकार करने के लिए आसमान की बुलंदी पर जाता है और अपनी तेज नजर से नीचे उड़ते हुए परिंदों को तलाश करता है। जैसे ही इसे शिकार मिल जाता है तो ये अपने परों को जोड़कर 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उस पर अटैक करता है और एक ही वार से शिकार को मौत के घाट उतार देता है। एक एवरेज पेरिग्रिन फाल्कन का वेट 1 किलोग्राम जबकि साइज 1.5 फीट तक होता है और फीमेल फाल्कन मेल से 30% साइज में बड़े होते हैं। और फाल्कन्स की ये स्पीशीज अंटार्कटिका कॉन्टिनेंट के अलावा तमाम कॉन्टिनेंट्स में पाई जाती हैं।